इसे ऑडियो किट कहते हैं। और ये देखें कैसेट डाले और बाद में सॉन्ग शुरू हो जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम आपको दिखा रहे हैं ऑडियो किट। तो ये पहले दौर में इस्तेमाल होती थी, अब जदीद दौर आ गया है, हर किसी के पास मोबाइल है। तो ये जो यूज़ होती थी पहले ट्रैक्टरों में, ये अक्सर ज़्यादातर लगाई जाती थी कोई सॉन्ग सुनने के लिए। तो ये अब हर किसी के घर में शाज़ो नज़र बड़ी मुश्किल से मिलती है। इसमें ये आपको कैसेट नज़र आ रही होगी। तो ये कैसेट इधर डाली जाती है और ये साइडों पे इसके बटन लगे हुए हैं। ये साथ में साउंड स्पीकर है। तो ये आवाज़ ज़्यादा कम करने के लिए ये बैटरी पे भी यूज़ होती है और ये बिजली पे भी चलती है। ये सारा एम्पलीफायर का सिस्टम है। मोटर छोटी सी लगी हुई है। ऊपर कैसेट रखने की जगह, इसमें के अंदर कैसेट डालते हैं, फिर गाने वगैरह जो भी आप सुनना चाहते हैं। तो इसे ऑडियो किट कहते हैं। ये बड़ी मुश्किल से मिलती है आजकल के दौर में। तो पहले दौर में इससे बहुत यूज़ किया जाता था, लेकिन आज के दौर में हर किसी के पास मोबाइल वगैरह है, घर में टीवी है, एलसीडीज़ वगैरह है। तो लोग इसकी तरफ अब कम जा रहे हैं। ये अब शाज़ो नाज़र ही किसी के घर से मिलेगी। तो आज इधर हम आपको दिखा रहे हैं जो कि पहले दौर में तकरीबन आज से 20 साल पहले की बात करें तो ये यूज़ होती थी। उस वक़्त ना टीवी था, ना कोई मोबाइल का सिस्टम इतना आम था। ये नाज़रीन थी आज की वीडियो जो कि हमने ऑडियो किट आपको दिखाई। तो मज़ीद इस तरह वीडियो को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।